हमें तुमसे कुछ कहना है। तुम दोनों को? हाँ, हम दोनों को। हाँ बोलो। I love you। पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो। फिर क्या सोचा तुमने? यार मैं बहुत कंफ्यूज हूँ। हम लोग एक काम करते हैं, हम लोग चिट्ठी बनाते हैं, उसमें से एक चिट्ठी तुम चूज करना और जिसका भी नाम है तुम उसे हाँ बोल देना। हाँ 16 पर्ची ही तो खेल रहे हैं। और मुझे कोई ये बताओ, इनको क्लास बंक करके ये वीडियो किसने बनानी थी? शक्ल तो देखो, लौंडे की दाढ़ी तक नहीं आई। हो मेरे दिल विच है जो भी, हो गल सुन ले ऋतिक, तेनू हुण जो तुम्हारा नाम है के तू की है मेरे ऋतिक। रब वांगू नाम। इसमें भी ऋतिक है। लेकिन एक सेकंड, बॉलीवुड की हंगामा मूवी की ही स्क्रिप्ट कॉपी करके रख दी। तो गाइज लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर रोस्टिंग वीडियोस।